किसान भाइयों, अगर आपका पावर टिलर चलते चलते फट फट आवाज़ करे और बंद हो जाए तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। जब भी आपका पावर टिलर चलते समय फट से आवाज़ करे और बंद हो जाए तो सबसे पहले आप क्या करना, ये जो प्लग दिख रही है आप प्लग पाना की मदद से इसे खोल लेना किसान भाइयों। और उसके बाद ये रस्सी को 5 से 6 बार खींचना किसान भाइयों। और उसके बाद जब सारी गैस निकल जाएगी उसके बाद फिर से आप प्लग को यहाँ पे प्लग पाना की मदद से लगा दीजिए और फिर स्टार्ट करिए। आपका पावर टिलर एकदम से स्टार्ट हो जाएगा।